I'm done with this bloody phone. What's wrong with me? ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਕਿੰਨਾ ਰਿਪੀਟ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਨਾ ਮੈਂ। ਓਕੇ ਫਾਈਨ ਯਾਰ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਕੁਝ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਬੋਲਣ ਲਈ। छुप छुप के मैं जरा छुप के यहाँ पर तो मैं बदसूरत लग रही हूँ। वाओ, मैं भी ब्यूटीफुल लग रही हूँ। क्या कहते हैं उस वर्ड को? बुद्धि मेरी हो गई है सड़ी जी। Hey guys, this is me Navita and you can subscribe to my channel for free of the cost. Oh my god, for free of cost. Hey everyone, I hope you all are fine and this is me Navita. I'm also here fine. So this is gonna be my second vlog today. So let's see ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਖਾਸ ਹੋਏਗਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਲਾਈਕ ਰੈਡੀ ਹਾਂ ਆਲਮੋਸਟ ਫॉर द ऑफिस। ਯਾਰ ਆਫਿਸ ਪਿਛਲੇ ਵਲੌਗ 'ਚ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਕਾਹਦਾ ਆਫਿਸ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਮੈਂ आई एम ए न्यूज़ एंकर, पंजाबी न्यूज़ एंकर, यस। और हम ऑफिस जाते हैं। सो देखते हैं आज के दिन ਦੇ ਕੀ ਖਾਸ ਹੁੰਦਾ। इट इज़ लाइक अ नॉर्मल डे फॉर मी। लेट्स सी, वेट एंड वॉच। इतनी कड़कती धूप में हम ऑफिस जा रहे हैं। सो बैड, वेरी मच हॉट। चलो ऑफिस पहुंच के मिलते हैं आपसे। सो आई एम इन द ऑफिस और हम ये वीडियो छुप कर बना रहे हैं यहाँ पर। यस, छुप कर। और अभी तक तो कुछ खास ऐसा हुआ नहीं है। ये मेरे पीछे स्टूडियो में ना लाइट जग रही है। मैं वहाँ पर जाकर क्यों नहीं शूट कर रही, क्योंकि मैं छुप कर वीडियो बना रही हूँ इसलिए। पर चलते हैं, कोई नहीं है अभी यहाँ पर, अभी कोई नहीं है। हम यहाँ पर वीडियो में लाइट के सामने, यहाँ पर तो मैं बदसूरत लग रही हूँ। Let's sit here. हाँ, this is cool. Hey guys, this is me Navita and you can subscribe to my channel for free of the cost. Oh my god, for free of cost. और लाइट अच्छी आ रही है यहाँ पे, मैं भी ब्यूटीफुल लग रही हूँ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਤਾਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਵੈਸੇ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਕਲੀਗ ਦੇ ਨਾਲ ਗਈ ਕਾਸਮੈਟਿਕ ਦੀ ਇੱਕ शॉप ਤੇ, ਜਿੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਸਮਾਨ ਲੈਣਾ ਸੀਗਾ ਕੁਝ। और यहाँ पर मुझे बहुत शर्म आ रही थी बनाने के लिए, बट इट्स ओके, स्टार्टिंग है, कोई बात नहीं, धीरे धीरे सीख जाएंगे। तो फिर असी गए मॉल च, जितों असी अपनी पेट पूजा का थोड़ा मोटा समान, थोड़ा मोटा नहीं बहुत सारा समान लिया। एंड फिर उस तो बाद यस, इत्थे असी आए सैलून ते, जिथे बहुत सारी पीड़ा का हमें सामना करना पड़ा। तो हुण पहुँच गए सैलून जिथे कतल होएगा साडे भरवट्टियां दा। मैडम हो गए रेडी थ्रेडिंग लई। शिक्का लग रही और ये हमने परबट्टे चका दिए, परबट्टे चका दिए हैं हमने। जेड़ा पेन होया है, पेन बड़ा होंदा यार। दुख पीड़ा और दर्द सहन करने के बाद असी पहुंच गए गन्ने वाली रेहड़ी ते, जिथे असी गन्ने दा जूस पीता, यानी कि बोले तो शुगर केन जूस। यस, ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਫੇਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆ ਗਈ ਆਪਣੇ ਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਰਿਹਾ, ਪਤਾ ਹੈ ਕੀ, ਮੈਨੂੰ ਛਿੱਕਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਪਰ ਬੱਟੇ ਚਕਾ ਦਿਏ ਹੈ हमने। पेन बड़ा ਹੁੰਦਾ यार, बुद्धि मेरी हो गई है सड़ी जी। ਸੋ ਇਹ ਖਾਸ ਸੀਗਾ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਖਾਸ ਹੈ नहीं ਸੀ ਕੁਝ ਫालतू ਦਾ, ਬਸ ਦਿਨ ਕੱਟੀ ਜਾਂਦੇ ਆ। ओके, सो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार। कीप सपोर्टिंग नविता मदेरना एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। यस, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। यस।
can subscribe to my channel for free of the cost. Oh my god, for free of cost. Wow.